तो सब गाइस कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल रोबोट टेक गेमिंग। सो आज मैं आपको बताऊंगा कि रिंगटोन्स कैसे सेट करी जाए। जैसे यहाँ पे सेटिंग्स पे सबसे पहले हम लोगों को जाना होगा। सेटिंग्स पे चले गए, अब साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाना होगा। अब यहाँ पे सुपरस्टार सॉन्ग मेरा लगा हुआ है, तो उसे आपको सेट कैसे सेट कर सकते हैं। प्लस के ऑप्शन पर जाइए एंड आपके पास जो भी आपके पास जो भी सॉन्ग है वो देख ले सकते हैं। जैसे मेरे पास ये वाला सॉन्ग था, या फिर ये वाला जो मन चाहे वो हम लोग ऐसे ही सर्च करके लगा सकते हैं। एंड वाइब्रेशन पैटर्न ये अलग है। नोटिफिकेशन साउंड कैसे सेट करें, ये यहाँ पे गए, करनी है वो सेट कर सकते हैं हम लोग जो हमारी सिम है उसमें। सो गाइस, अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा। बाय।